हावड़ा ब्रिज का नाम सुने हैं? हावड़ा हावड़ा ब्रिज, हावड़ा ब्रिज। हावड़ा ब्रिज का नाम सुने हैं? बस बस भाई साहब, आपको बात को हम समझ गए भाई साहब, लेकिन मेरा घर तो बन जाएगा ना। ये क्या है? नाग बाबा। ओए ओए, इसका मतलब? इसका मतलब आपका काम हो जाएगा। बॉस इधर, एक मिनट, इधर इधर।